हेलो मिस्टर फारूक जी, आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी लिखे हैं, ज़रा ध्यान से सुनिएगा ना। ये शायरी आपके दिल को छू जाएगी, और अगर दिल को छू जाए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चलिए फिर शायरी स्टार्ट करते हैं। फारूक जी, हम आपकी हर चीज़ से प्यार कर लेंगे, कि आपकी हर चीज़ से प्यार कर लेंगे, आपकी हर बात पर एतबार कर लेंगे। बस एक बार कह दो कि तुम सिर्फ मेरे हो, हम जिंदगी भर आपका इंतज़ार कर लेंगे। फारूक जी, जिंदगी भर आपका इंतज़ार